कितना प्यारा जहाज है। ये देखो, ये देखो। वाह, ये देखो कैसे उड़ रहा है। वाह वाह। चलो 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 हम आगे देखते हैं क्या क्या है। वाह पक्षी। वाह, चलो चलो इसके आगे देखते हैं क्या है। जानवर, इतना सारा जानवर, इतना सारा जानवर कहाँ जा रहा है लोग। वाह देखो देखो कहाँ जा रहा है लोग। ये तो मगरमच्छ आगे से घेर लिया है। इन लोगों को बचाना पड़ेगा, मगरमच्छ को मारना पड़ेगा, हेल्प करना पड़ेगा जानवर लोग को। देखो देखो मगरमच्छ को मार दिए हम। वाह देखो गिर गया मगरमच्छ। वाह चलो आगे चलो देखते हैं क्या क्या। यह देखो कितना सारा गाड़ी पलटी खा गया है। ये सबको तो हेल्प करना पड़ेगा। इसको चलो हम एक एक करके उठाते हैं। डम्पर, वाह देखो कितना प्यारा कलर है। डम्पर कितना अच्छा लग रहा है। चलो इसको चलाते हैं। चलो चलो तुम जाओ, उधर जाओ, उधर जाओ, उधर जाओ। अब दूसरे को उठाते हैं। वाह ये देखो पेट्रोल टंकी। वाह ऑयल टंकी। वाह ये भी जाओ जाओ, तुम भी जाओ, तुम भी जाओ, तुम भी जाओ। वाह इतना प्यारा कलर है। ये देखो क्या है, कार। वाह कितना प्यारा कलर है, कितना अच्छा चल रहा है। इसको भी हम चलाते हैं। चलो चलो तुम भी जाओ, उधर जाओ। वाह उसके बाद हम इसको उठाते हैं। एरोप्लेन, वाह वाइट कलर का, रेड कलर का, कितना प्यारा कलर है। तो उड़ रहा है। वाह तुम भी जाओ जाओ। अब दूसरे को उठाते हैं। वाह ये क्या है, ये है ट्रक। वाह कितना बड़ा है, तो चल भी रहा है। तुम जाओ जाओ, उधर जाओ जाओ। उसके बाद ट्रैक्टर। वाह कितना प्यारा कलर है, कितना अच्छा लग रहा है। ये भी चल रहा है।